हाय दोस्तों, स्वागत है अगेन एक शॉर्ट्स वीडियो में। दोस्तों 2023 में एलजी ने फुल कन्वर्टेबल जो कि आपका फुल्ली वाईफाई के साथ साइड बाय साइड लॉन्च किया है। जो ये मॉडल देख सकते हैं 2023 का मॉडल है दोस्तों। अगर आप स्टोरेज का बात कर लेते हैं तो 650 लीटर का स्टोरेज मिल जा रहा है। फुल कन्वर्टेबल के साथ। और जो बेसिक आपका फीचर्स आपको बताते रहे, हाइजीनिक फ्रेश प्लस, डोर कूलिंग प्लस, स्मार्ट डायग्नोसिस और फुल आपको ये पैनल के साथ मिल रहा है। तो दोस्तों इसका फुल डिटेल्स वीडियो बहुत जल्द अपलोड हो जाएगा। तो चैनल में नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, जिससे न्यू वीडियो आते हैं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। थैंक यू।